الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه الآتون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحكيم في قرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلوات سورة مبارکہ توبہ کی 108 آیت کریمہ، سلسلہ مجالس کی، میرے حصے کی اس سلسلے کی آخری مجلس، عنوان خمسہ سیرت مصطفیٰ قرار دیا تھا، عظمت پیغمبر، فضیلت نبوی اور آن حضرت کی عظمتوں کو کچھ غور کیا جا رہا تھا. سال گزشتہ اس آخری مجلس میں مصائب نبی اور امام حسن کو بیان کرتے ہوئے میں نے ایک جملہ کہا تھا جس پہ مجھے پیغام ملا کہ اس کا حوالہ چاہیے، اور وہ یہ تھا کہ نبی کے جنازے میں لوگوں کی تعداد بہت کم تھی، چھوڑ کر چلے گئے تھے پیغمبر کا لاشا، اور کم بھی اتنی تھی کہ بہت تھی تو 11 افراد نبی کے جنازے میں شریک ہوئے. نبی مکرم کے جنازے میں 11 افراد سے زیادہ لوگ نہیں تھے، اور حضرت کے لاشے کو، حضرت کی میت کو، حضرت کے جنازے کو کسی اور چیز کو اس پر ترجیح دی تھی، کسی اور چیز کو اس پر ترجیح دی. مولا نے فرمایا کہ میں کسی کے انتظار میں میت کو روک نہیں سکتا تھا، نبی کے جنازے کو میں روک نہیں سکتا تھا. سوال علی سے نہیں ہوگا کہ جنازہ کیوں دفنا دیا، سوال تم سے ہوگا کہ تم کہاں گئے تھے. سلوات بھیجے محمد والے محمد پر. تو دو حوالے میں نے یادداشت کیے ہیں، ایک مصنف ابی بکر ابن ابی شیبہ جو 235 ہجری قمری کے متوفا ہیں، 235 ہجری قمری کے متوفا، 1400 کیا چل رہا ہے، 34 ہجری قمری، یہ تقریباً 1200 سال پرانے ان کے محدث ہیں، اصلی زمانے کے ہیں، ملاوٹ کا دور نہیں تھا. سمجھ ہے، ابی بکر ابن ابی شیبہ کی کتاب ہے مصنف، مصنف ابی بکر ابن ابی شیبہ، ان کی تصنیف،
और दूसरा वादा है कंजुल माल का, अल्लामा तकी हिंदी ने, मुत्तकी हिंदी ने इसे लिखा है। तीसरा वाला है जामेउल अहादीस सुयूती का। तीनों किताबें हदीस की किताबें हैं और हमारे भाइयों की मोतबर और काबिल एतबार किताबें हैं जिसमें, और इसके अलावा और 85 हवाले हैं। मेरे ख़्याल से एक ही हवाला भी काफ़ी था, मगर मेरे अजीज़ों मेरी और आपकी एक मुश्किल नहीं है, हमारी दो मुश्किलें हैं। एक मुश्किल ये है कि हम अपनी किताबें भी पढ़ें और अपने भाइयों की भी पढ़ें और इन्हें पढ़ पढ़ के बताएं कि तुम्हारे यहाँ क्या लिखा हुआ है। एक सलवात भेजें मोहम्मद वाले, थोड़ा थोड़ा सा और करीब आ जाएंगे तो मेरे ऊपर इनायत होगी। एक सलवात भेजते हुए थोड़ा सा आ जाइए, आ जाइए थोड़ा सा, एक और सलवात हदिया करें। सूरह मुबारक तौबा की आयत अल्लाह अजमत रसूल का एक बाब रोशन कर रहा है। अजमतें दो तरह की होती हैं, फजीलतें दो तरह की होती हैं, एक एताई फजीलत है, एक हुसूली फजीलत है। पैगंबर को अल्लाह ने अता भी किया है और पैगंबर ने हासिल भी किया है। नबी मुकर्रम को ज़ाते कबरिया रसूल बनाकर भेज रहा है, जिसे सबसे पहले बनाया उसे सबसे आखिर में भेजा। अव्वलुल खिलका आखिरुल बेसा, जिसकी खिलकत सबसे पहले है और जिसकी बेसत सबसे आखिर में है। क्यों ऐसा हुआ, कहाँ रखा, क्यों इतनी देर से भेजा? परवरदिगार आलम ने जब पहले खल्क किया था तो पहले ही क्यों नहीं भेज दिया? तो हमें देखना होगा कि है कौन जिसे सबसे आखिर में भेज रहा है। वो है हबीब किबरिया, वो है महबूब इलाही, वो है मतलूब परवरदिगार, वो है मकसूद इलाही, जिसका वजूद अल्लाह के नज़दीक मकसूद हो उसे बगैर तमहीद के नहीं भेजेगा। जब तक उसके लिए माहौल नहीं बनाएगा उस वक्त तक उसे मबूस नहीं करेगा। माहौल बनाने के लिए बड़ा टाइम लगा तो वो जो है, अगर ये बशर का मायार फहम कुछ पहले ठीक हो गया होता तो अल्लाह को तो भेजना था 1,24,000वें नंबर पर भेजता या 1,00,000 नंबर पर भेजता, 70,000 पर भेजता। इस दुनिया को कहीं तो ख़त्म करना था, आखिरी पैगंबर को कहीं तो भेजना था, 1,24,000 ने 1,25,000 पर भेज देता और ताखीर भी मुमकिन थी। लेकिन जब देखा कि नहीं, अब मयार इस काबिल है कि मेरे नबी के समझने वाले चाहे एक ही है मौजूद हैं, तवज्जो करें, अब मैं उन लोगों में अपने नबी को भेजूंगा जो मोमिन होंगे। लकद मन्नल्लाह, लकद मन्नल्लाह अलल मोमिनीन, अल्लाह ने मोमिनीन पर एहसान कर दिया कि अपने नबी को उनमें भेज दिया। तो पहले क्लास बनाई है, पहले मयार बनाया है, पहले अहल करार दिए हैं, फिर नबी मुकर्रम को मबूस कर रहा है अल्लाह। ये आखिर में इसलिए भेजा के समझने वाले नहीं थे, और समझने वाले खबरदार ये भी कोई तवक्को न की जाए कि हजारों की तादाद हो तो सब समझने वाले हों। पैगंबर अकरम की भी ये तमन्ना नहीं है, हुसैन की भी ये ख्वाहिश नहीं है, 72 भी होते हैं तो करबला बसा लेते हैं। अहले बैत को भी मजमा नहीं चाहिए, रश नहीं चाहिए, भीड़ नहीं चाहिए, तादाद नहीं चाहिए, कैफियत चाहिए, मयार चाहिए, अहल चाहिए, समझने वाले चाहिए, बर्दाश्त करने वाले चाहिए। कितने हैं कि जो सलमान जैसे हैं, कितने हैं जो मालिक अश्तर जैसे हैं, कितने हैं जो अबू ज़र ग़फ़ारी जैसे हैं, लेकिन पैगंबर अकरम के लिए कम नहीं है। ये कहना कि नबी मुकर्रम ने, जब हम कहते हैं कि मौला अली फरमा रहे हैं मेरे चार शिया, नबी की रहलत के बाद चार शिया थे मेरे, मैं चार शियों के साथ जी रहा था, तवज्जो है मेरे लिए, मुझे तो ये शायद खुशफहमी हो कि आज 4,00,000 शिया हैं। हमें तादाद के ऊपर नहीं, अगर एक भी मुकम्मल और बाकमाल हो तो वो लाखों पर भारी होता है। आपने देखा कि जंगे बद्र के अंदर क्या हुआ,
300 آدمی ہزاروں پر غالب رہے. نبی مکرم نے فرمایا کہ مجھے یہ نہیں دیکھنا کہ 300 میرے ساتھ ہیں اور میرے دشمن کے پاس ہزار ہیں, کہ یہ 300 میرے ہیں. لہذا نبی مکرم کو مومنین میں مبعوث کیا جا رہا ہے, سب سے پہلے بنایا ہے, سب سے آخر میں بھیجا ہے. وہ وجود بغیر تمہید کے نہیں آئے گا, تمہید کے لیے معیار بنانا ہے. پہلے معلم کو آدم کہتے ہیں اور ان معلمین میں آخر کو عیسیٰ کہتے ہیں. جب معیار بہتر ہوتا چلا گیا تو ذات کبریا نے دیکھا کہ اب اپنے حبیب کو بھیج دیا جائے. حبیب مطلوب الہی ہے, سرکار مقصود پروردگار ہے, مقصود بغیر تمہید کے نہیں آتا. مثال دوں, یہ مجلس ہمارے برادران نے آئی سو جن کی طرف سے خمسہ ہو رہا ہے, ان کی مطلوب ہے یا نہیں؟ آپ کی میری مطلوب ہے یا نہیں؟ یہ مجلس ہم سب کی مطلوب ہے, مقصود ہے, بانیان کی مقصود ہے. اور جو چیز مقصود ہوا کرتی ہے اسے بغیر تمہید کے نہیں سجایا جاتا, اس کے لیے اہتمام ہوتا ہے, ذاکر کو بلایا جاتا ہے, تبرک کا سوچا جاتا ہے, اہتمام کا سوچا جاتا ہے. جب تمام تمہید مکمل ہو جاتی ہے تب مجلس ہوتی ہے. آپ مجلس عزا میں آئے, کوئی مجمع دکھائی نہیں دیا, امام بارگاہ کے دروازے بند تھے, لائٹ روشن نہیں تھی, ممبر سجا ہوا نہیں تھا. آپ نے کہا صاحب کیا ہوا؟ کہا مجلس ہو گئی. کہا کیسے ہو گئی؟ کہا بغیر مجمع کے ہو گئی, بغیر ممبر کے ہو گئی, بغیر ذاکر اور خطیب کے ہو گئی. تو آپ یہی کہیں گے نا کہ پھر یہ مجلس مطلوب نہیں تھی بھائی, پھر آپ سیدھا کیوں نہیں کہہ دیتے کہ مجلس کرنا ہی نہیں چاہتے تھے. مجلس کرنے کے لیے آپ کو تمہید باندھنی پڑتی ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. اللہ کا حبیب اللہ کے نزدیک مطلوب اور مقصود ہے, بغیر تمہید کے نہیں بھیجے گا. زمین کا فرش بچھائے گا, آسمان کا شامیانہ لگائے گا, چاند سورج کی روشنیاں روشن کرے گا, دریا اور سمندر کی سبیلیں لگائے گا. تبرک کا بھی تو اہتمام ہونا ہے نا. خطیب آ رہا ہے مجلس پڑھنے کے لیے, سلوات بھیجے محمد و آل محمد. جب سب اہتمام ہو جائے گا تو آپ اپنے نبی کو مبعوث کرے گا اللہ. یہی ایک اور جملہ کہہ دوں, ہم حیات پیغمبر کے بھی قائل ہیں اور رحلت نبوی کے بھی قائل ہیں. ہم 27 سفر کو نبی کی رحلت کے بھی قائل ہیں, اور ہم تا قیام قیامت اور اس کے بعد اللہ جانے اور نبی جانے ہم ان کی حیات کے بھی قائل ہیں. نبی مرے نہیں ہیں, نبی زندہ ہیں, نبی ہمارے درمیان موجود ہیں. اس لیے کہ جن کی وجہ سے یہ سب کچھ بنایا گیا تھا, جب وہ چلا جائے تو ان سب چیزوں کو بھی جاننا چاہیے. جس کی خاطر پوری دنیا سجائی ہے, جس کی خاطر پوری کائنات بنائی ہے, اگر وہ مر گئے معاذ اللہ تو پھر ان سب چیزوں کو بھی لپٹنا چاہیے. ان چیزوں کا وجود بتاتا ہے مطلوب گیا نہیں ہے. تم ڈھونڈو اولونا آخرونا اوسطونا کلونا محمد, صلوات بھیجے محمد و آل محمد. گئے کہاں ہیں؟ توجہ ہے نا, وہ مرے نہیں ہیں, وہ زندہ ہیں. جلوے بدل رہے ہیں, شکلیں بدل رہی ہیں, کردار محمدی نہیں بدل رہا, سیرت نبوی تبدیل نہیں ہو رہی. مولا علی در حقیقت وہی جلوہ ہے مگر صورت دوسری ہے, روح وہی ہے, مقصد وہی ہے, حیات کا ہدف وہی ہے. امام حسن در حقیقت وہی پیغام سیرت ہے, امام حسین وہی کر رہے ہیں جو پیغمبر ہوتے تو کرتے. اگر نبی مکرم تمام آئمہ کی زندگی 250 سال کی ہے, 2251 سال کی ہے, اگر نبی مکرم اکیلے کی سرکار کی تنہا ذات 250 سال کی ہوتی, 2051 برس کی ہوتی, تو امام علی کی طرح, مولا علی کی طرح جنگ جمل بھی نبی ہی لڑتے, جنگ صفین بھی نبی ہی لڑتے, جنگ نہروان کا مارکا بھی سرکار ہی کرتے. صلح امام حسن نہیں, صلح محمدیہ کہلاتی. کربلا میں حسین نہیں, محمد اترتے. مامون الرشید سے ولی عہدی کا مسئلہ پیغمبر کا ہوتا. وہی سیرت, توجہ چاہوں گا, جو تمام ائمہ کی ہے وہی نبی مکرم کی سیرت ہوتی. اس لیے نبی گئے کہاں ہیں؟ نبی ہمارے درمیان موجود ہیں. نبی کے آئینے درکار ہیں, نبی کے عزیزان گرامی 12 آئینے ہیں.
नबी के 12 आईने हैं और नबी मुकर्रम की सीरत हमें इस तरह से मतलूब है कि अगर नबी होते तो क्या होता। तारीख तो हमें माजी बताती है ना, लेकिन नबी की सीरत हमें इस तरह से दरकार है कि अगर नबी होते तो क्या होता। नबी होते तो यही होता जो मौला अली ने किया। ये तो हमें समझाने के लिए हजरत ने और मौला के मुस्तकबिल और मौला के आइंदा के जो मारका आने थे और जिहाद के पहलू थे उनकी तरफ रहनुमाई फरमाई। या अली अना उकातिल औलत तंजील व अंता तुकातिल औलत तावील। या अली मैं तंजील की बुनियाद पर लड़ रहा हूँ, तुम तावील की बुनियाद पर लड़ोगे। या अली मैं तंजील और तुम तावील की बुनियाद पर लड़ोगे। या रसूलल्लाह ये तंजील क्या है, ये तावील क्या है? फरमाया मैं खुले काफिरों से लड़ रहा हूँ, तुम छुपे काफिरों से लड़ोगे। एक सलवात और भेजे मोहम्मद। इससे ऊंची सलवात तवज्जो है ना। आज की इस मजलिस में नबी मुकर्रम की सीरत के पहलुओं पर गौर करेंगे। सरकार इस आया करीमा में भी नबी की सीरत का तस्करा है। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनतुम, आयत एक मरतबा फिर सुन लीजिए। लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अन्फुसिकुम, बेतहकीक आ गया मेरा रसूल तुम तक। अल्लाह खबर दे रहा है आ गया। मिन अन्फुसिकुम, जो तुम ही में से है। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनतुम, मेरे नबी तुम्हारी परेशानियों में परेशान रहते हैं। तुम अगर परेशान हो तो नबी भी परेशान है। हरीसुन अलैकुम, मेरा नबी तुम्हारा हरीस है, तुम्हारी हिदायत का हरीस, तुम्हारी तरक्की का हरीस, तुम्हारी अजमत का हरीस, तुम्हें तरक्की याफ्ता देखना चाहता है, बाअज़मत देखना चाहता है। बिल मोमिनीन रऊफुर रहीम, मेरे नबी मोमिनीन पर रऊफ भी हैं, रहीम भी हैं। अजीज़ान गिरामी, सरकार की सीरत के बारे में दो पहलू तो इसी आयत के अंदर जिक्र हुए हैं। एक तो ये कि अज़ीज़ उन अलैह है मानित तुम, वो तुम्हारी परेशानियों में परेशान रहता है। परेशानी किसी और की है, परेशान कोई और रहता है। नबी मुकर्रम की सीरत का बड़ा अजीम पहलू है ला ताल्लुकी, मेरा क्या मतलब नहीं। अगर हमारा नबी हमारी परेशानियों में परेशान है तो हम एक दूसरे की परेशानियों में क्यों परेशान नहीं है? ये कैसे मुमकिन है कि दुनिया के उस कोने में कलमा गो अगर परेशान है तो दुनिया के इस कोने के कलमा गो को परेशानी नहीं हो रही? का मेरा कोई मतलब नहीं है। का नहीं, नबी परेशान है तो हम कम से कम इस वजह से परेशान हो जाए कि नबी परेशान है, हमारा मौला परेशान है, हमारे सरकार परेशान है। हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी हिदायत और तुम्हारी तरक्की का हरीस है। ये सिफत हिरस हर जगह बुरी नहीं है। मुतालिक को देखा जाएगा कि किस चीज का वो हरीस है। अगर कहा जाए जैदुन
थोड़ा गौर फरमाए, रोजा नहीं है उन्वान बंदगी, मगर हाँ है दर हकीकत बंदगी का मफहूम ये मखसूस और मुनहसर इबादतें नहीं है, बल्कि अल्लाह को अपने ऊपर हाकिम समझना है। जो अल्लाह को अपने ऊपर हाकिम तसव्वुर कर ले वो कैसे मुमकिन है माह रमजान में रोजे छोड़ दे, वो कैसे मुमकिन है कि मौज़िन पुकारे और वो मस्जिद का रुख ना करे और मुसल्ले का रुख ना करे। तो असल बंदगी की रूह को समझने की जरूरत है। बंदगी दर हकीकत फुरुआते दीन पर अमल का नाम नहीं है। तो फिर तो वक्ती हो गई बंदगी, आर्जी हो गई बंदगी, ऑफिसों में बंदगी नहीं मस्जिद में बंदगी। अल्लाह नहीं चाहता कि मार्केटों में तुम मेरे बंदे ना रहो, अल्लाह नहीं चाहता कि तुम ऑफिसों में और इदारों में और स्कूलों में और कॉलेजों में मेरे बंदे ना रहो, तुम हर आन मेरे बंदे रहो। बस जब तुमने ये सोच लिया कि अल्लाह हाकिम है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सुन रहा है, तो मैं अगर मार्केट में भी जा रहा हूं तो कोई नामहरम भी सामने आ जाए तो मेरा नफ्स मुझ पे गालिब नहीं आएगा, इसलिए कि अल्लाह देख रहा है। कहने लगे मौलाना बड़ी बेरारवी है, बेपर्दगी है, बेहयाई है। हम अपने ड्राइवर को भेज देते हैं सामान खरीदने के लिए, हम अपने नौकर को भेज देते हैं शॉपिंग करने के लिए, इसलिए कि तकवा हाथ से जाता है, वरा रुखसत होने लगती है, परहेजगारी पर हर्फ आने लगता है, बेहयाई आम हो गई है। अरे भाई, तो क्या ये अल्लाह का बंदा नहीं है जो ड्राइवर है? ये जो तुम्हारा नौकर है ये अल्लाह का बंदा नहीं है? आप तो अपने तकवा परहेजगारी के नाम पर मार्केटों का रुख छोड़ रहे हैं, बाजारों में नहीं जा रहे, शाहराहों पर नहीं जा रहे, तो इसको क्या करेंगे? इसे कुर्बान कर दिया? अल्लाह की बंदगी मुसल्लों तक महदूद होने के लिए नहीं है। तुम अगर दीनदार हो तो मार्केटों में जाओ, मैं मुखातिब हूं बहनों से, अगर तुम बापर्दा हो तो मार्केटों में जाओ, चादर पहन के जाओ, ताकि जहां 10 उरियान औरतों को लोग देख रहे हैं, बेपर्दा औरतों को देख रहे हैं, वहां एक हिजाब वाली औरत को भी देखें। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं उन 10 का कोई असर नहीं होगा, आप पर्दे वाली का एक असर जरूर होगा। नूर नूर है, तकवा तकवा है, रूहानियत रूहानियत है, असर रखती है। कसाब मिक्स गैदरिंग है, बेपर्दा औरतें आती हैं शादियों में, हम अगर पर्दा करके जाते हैं तो कहते हैं दकियानूस हैं, पुराने जमाने की हैं, हिंदुस्तान का दौर आ गया, टोपी वाला बुरका पहन के आएंगी अब कुछ दिन बाद। मेरी बीबी फरमाती हैं जन्नत में वो खवातीन मेरे साथ पड़ोस में होंगी, मैं अपने जवार में रखूंगी उन बीबियों को, उन मोमिनात को, जो ऐसे ज़माने में हमारे हुक्म पर अमल करेंगे जब हमारे हुक्म पर अमल करना उनके लिए मुश्किल होगा। तो जाए आप, जाइए आप उसी हुलिये में जाइए, उसी मुहज़्ज़ब और मुअद्दब हुलिये में जाइए। जब आप जाकर बैठेंगी उस शादी की तकरीब में जहाँ ज़्यादातर औरतें बेपर्दा बैठी हैं फ़र्ज़ कीजिए आपके मुताबिक, तो आपका एक पर्दा नूर फैलाएगा, रूहानियत फैलाएगा, चार और ख़वातीन को हौसला देगा। अल्लाह की बंदगी मुसल्ले के लिए नहीं है, अल्लाह की बंदगी हर हाल में है। हज़रत यूसुफ पर जब हमला करने लगी ज़ुलैखा, हमला ही था ना, वो शैतानी हमला था ना, तो कमरे में एक बुत रखा था उसके ऊपर चादर डाल दी। हजरत यूसुफ ने फरमाया क्या किया? कहने लगी मुझे इससे हया आती है, मैं इसके सामने मुझे हया आती है, इसलिए मैंने इस पर चादर डाल दी। हजरत ने फरमाया मेरे अल्लाह पर तो चादर नहीं डाली जा सकती। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इससे ऊंची सलवात दिया करें। नबी की सीरत का अजीम तरीन पहलू है अल्लाह की बंदगी, हर आन उसे याद रखा जाए, हर आन उसे याद रखा जाए। अस्सलातो कुर्रतु ऐनी, मौला अली फरमा रहे नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अली को बहुत से लोगों ने सताया है, चाहने वाले आंखों को ठंडक पहुंचाए, हर जगह अल्लाह को याद रखें जी। और हमारे ऊपर तो नाजिर भी ज्यादा हैं, गैर शियों पर तो सिर्फ अल्लाह ही हाजिर और नाजिर है। समझ कर रहे हैं? एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद।
हमारे ऊपर, तो अल्लाह भी हाजिर व नाजिर है, नबी भी हाजिर व नाजिर है, अली भी हाजिर व नाजिर है, हम पर तो पाबंदियां बहुत ज्यादा हैं, हम पे एक अल्लाह हाजिर व नाजिर है और 14 मासूम हाजिर व नाजिर है, तो हम पर तो वैसे ही सख्ती ज्यादा है। तवज्जो कर लिया आपने, कोई शिर्क नहीं हुआ, घबरा रहे हैं, तवज्जो है, कोई शिर्क नहीं हुआ, अल्लाह भी हाजिर नाजिर है, अली भी हाजिर नाजिर है, कोई शिर्क नहीं हुआ, अल्लाह भी आलिम है, नबी भी आलिम है, मौलवी साहब भी आलिम है, कोई शिर्क नहीं हुआ, तवज्जो है। अल्लाह तो खुद कह रहा है मेरी अखलाक को अपनाओ, मैं करीम हूं करीम बनकर दिखाओ, मैं सत्तार हूं लोगों के ऐप छुपाकर दिखाओ, इसका ये मतलब हो गया कि माशाल्लाह अल्लाह हो गए सब। अज़ीज़ाने ग्रामी, थोड़ी सी तवज्जो की जरूरत है, इतना सख्त नहीं है अकीदा तौहीद, हाँ है, महवर अल्लाह की जात रहे, मरकज वो जाते किबरिया रहे, नज़लूना ने रुबूबिया, हमें अल्लाह और रब मत बोलो, क्या बोलोगे, सलवात भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, मरकज जाते किबरिया है, तो हम पर तो सख्तियां बहुत ज्यादा है, तवज्जो है ना अपन जात की, थक तो नहीं रहे। अब आप में से बहुत सारे लोग चार दिन नहीं आए, तो मैं कम से कम चार दिन की मजलिस सुनाऊं ना आपको, तो अलबत्ता जो हर रोज आए उनको सजा नहीं मिलनी चाहिए, तो मैं उनका ख्याल कर लेता हूँ जो रोजाना आए, अपने एक घंटे के बयान को मुकम्मल करूंगा और इससे ज्यादा आपको तकलीफ नहीं दूंगा। बंदगी अल्लाह की बंदगी, ये नबी की सीरत है, एक अजीम तरीन पहलू है। दूसरा सीरत का पहलू देखा जाए, पैगंबर अकरम की घर की जिंदगी और बाहर की जिंदगी कैसी थी, बड़ा अजीम पहलू है। हमारी कोई बात छुपी भी नहीं है, ये आज टेक्नोलॉजी, जदीद दौर, कंप्यूटर, जदीद आलात आज हमें मजबूर कर रहे हैं कि हमारी कोई बात छुपी भी नहीं है। तवज्जो चाहूंगा, ये जो मोबाइल आप लिए बैठे हैं बेहतरीन मुखबिर है, ये ऑफ भी हो जाता है तो मुखबिर है, बैटरी अगर लगी हुई है तो कहीं ना कहीं पहुंचा सकता है ये पैगाम। ये हमारे दोस्त बात सादा हैं जो मैसेजों के जरिए से अपनी कमजोरियां कहीं रिकॉर्ड में ला रहे हैं, खुदा के लिए एहतियात करें। अब तक 20-25 केस हो चुके हैं मोबाइलों की बुनियाद पर, FIRें कट चुकी हैं आपकी, तो बहुत से उनमें से गिरफ्तार भी हैं। अब ये फेयर ट्रायल बिल, अभी पिछले दिनों सुन लिया ना आपने, ये फेयर ट्रायल बिल वैसे ही असेंबलियों से पास करवा के सियासतदानों ने अपने लूले हाथ कटवा लिए। हाथ अगर लूला हो, हाथ हो मगर काम का ना हो, तो कम से कम हाथ तो दिखाई देता है। इन सियासतदानों ने कौमी असेंबली से और सैनेट से और सब जगह से फेयर ट्रायल बिल को मंजूर करवाकर अपने दिखाने वाले हाथ भी कटवा लिए। कहने लगे ये फेयर ट्रायल बिल इसलिए पास हो रहा है कि हम दहशतगर्दी के लिए एक्ट पास कर रहे हैं और खात्मा चाहते हैं, तो जो दहशतगर्दी के पहले एक्ट और पहले कानून थे उन पर आपने अमल कर लिया, आपने तो उन पर अमल नहीं किया, ये तो झूठ है, ढिगोसला है, फरेब है। अब कोई काम भी असली लोगों से छुपा हुआ नहीं है, मुल्क के मालिक भैया मैं तो जैसे बोलूं आप कोशिश करें कि थोड़ा सा तवज्जो बढ़ाएं, मैं दाद के लिए नहीं कह रहा, थोड़ी तवज्जो बढ़ाएं कि मैं कहां इशारा दे रहा हूं, तवज्जो है नहीं भाई, अमरीका के ऊपर नजला कम करें अपना, अच्छा है ISO वालों के दरमियान बैठ के अमरीका का गुस्सा कम करवाऊं, अपने पाकिस्तान में जो अमरीका है उसको समझाएं पहले, हमने सारा गुस्सा अमरीका पर डाल दिया है, हमने सारा गुस्सा इसराइल पर डाल दिया है, जो पाकिस्तान के अंदर मुसलमान अमरीकी हैं, जो कहीं से तनख्वाह पाते हैं, जो तनख्वाह होल्डर हैं, उनको भी तो कभी गिरफ्त में लाया जाए, तवज्जो है मेरे साथ। ये फेयर ट्रायल बिल क्या है, पाकिस्तान के हत्ता हिजबे इख्तदार ने भी और हिजबे इख्तलाफ ने भी अपने हाथ कटवा लिए हैं,
ये कोई काम नहीं कर सकेंगे, काम शुरू होने से पहले ही दबा दिया जाएगा। तवज्जो कर रहे हैं ना, इंतहाई खतरनाक। कह रहे हैं दहशतगर्दी का खात्मा चाहते थे, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पहले जो आईन और कानून वजा हुआ है इस पर अमल हो गया? 68 लोग हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने सजाए मौत सुना दी है और उनकी अपीलें भी मुस्तरद हो चुकी हैं। सिर्फ हम इफ्तिखार चौधरी पर नजला नहीं गिराएं अपना, इफ्तिखार चौधरी के हमारे साथ ज्यादतियों की एक तवील फहरिस्त है चीफ जस्टिस की, लेकिन जहां उन्होंने हमें इंसाफ दे दिया है, 68 लोगों को सजाए मौत हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट से, और वो इस्लामाबाद की मेज पर पड़ी हुई हैं फाइलें, और मुमलिकत के सरबराह साहब उसमें तारीखें बढ़ाते हैं और इन्हें आगे बढ़ाते हैं। 4.5 साल से ज्यादा इस मुद्दत हुकूमत को मुद्दत हो गई है, कोई एक सजाए मौत नहीं हुई इस मुल्क में, जिन्होंने 80 लोग मारे हैं, जिन्होंने 70 लोग मारे हैं, बच्चों को यतीम किया है, घर बर्बाद किए हैं, कहते हैं बाहर निकलेंगे फिर मारेंगे, उन 68 लोग हमारे मुजरिम जिन्होंने हमें मारा है, हमारे कातिल हैं, हमारे अजीजों के कातिल हैं, उनको सजाए मौत नहीं सुनाई जा रही। तो आप कह रहे हैं दहशतगर्दी के खात्मे के लिए फेयर ट्रायल बिल झूठ है या नहीं है? आप उन्हें तो लटकाइए जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने सजाए मौत सुना दी है, मगर आप नहीं लटका रहे। क्यों? यूएनओ का दबाव है, असली मालिकों का दबाव है। नहीं अजीजा निगरामी, पाकिस्तान के मैं सुन्नी भाइयों की तरफ से भी नुमाइंदगी कर रहा हूं और इन सारे शियों की तरफ से भी, पूरे पाकिस्तान के शियों की तरफ से एक नुमाइंदगी का बयान दे रहा हूं, और वो ये कि जब तक एक भी हुसैनी जिंदा है हद इलाही को मुअत्तल नहीं होने देगा। सजाए मौत मुजरिम के लिए हद इलाही है, हुदूद इलाही है, इसे हम मुअत्तल नहीं होने देंगे। और फिर इन लोगों को आप पाकिस्तान की अदलिया का, मेरे वकील भाई मुझे माफ करेंगे, पाकिस्तान की अदलिया का निजाम आपने देखा, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचने में कितनी दिक्कत होती है, कितना खर्चा होता है, कितनी जाने जाती हैं, गवाहों को मार दिया जाता है जी, रिकॉर्ड तब्दील कर दिए जाते हैं, पैसों का इस्तेमाल, करप्शन कहां नहीं है मुल्क में, पैसों का इस्तेमाल, ताल्लुकात का इस्तेमाल, वक्त का ज़ियान, फिर जाके सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे और वो उन्होंने लटका लटका कर मालूम हुआ कई साल के बाद फैसला सुनाया, अब वो जाके टेबल पर फाइलें रखी हुई हैं, हम तो सजाए मौत नहीं देंगे। नहीं दी जा रही सजाए मौत इस मुल्क में, और आप कह रहे हैं कि इस मुल्क में दहशतगर्दी का खात्मा होगा। भाई ये तुम्हारे दुलारे हैं, ये इन लोगों के दुलारे हैं जिन्हें सजाए मौत सुना दी गई है, इन्हें नहीं मारेंगे ये, इन्हीं की वजह से तो हुकूमतें बनती हैं, इन्हीं की वजह से तो सियासतें होती हैं मुल्क के अंदर। ये आलम तो जो मेरे साथ है, हमारी कोई चीज भी छुपी भी नहीं है, ये बेहतरीन मुखबिर है, ये ऑफ भी होता है तो मुखबिर है। पहले सारे मुल्क के एक रेडी चलाने वाला, मुझे माफ कीजिएगा, वो अजीज है हमारा, मोमिन है, तो उसके हाथ में वो मोबाइल है, ठेला जो चला रहा है उसके हाथ में मोबाइल है, उसका भी दिल है, उसको भी हक है, वो भी पैसे जोड़कर मोबाइल खरीद सकता है, बकरियां चला रहा है दूसरे की लाकर, गाय भैंसे चला रहा है, उसके हाथ में मोबाइल है, उसका भी दिल है, उसने भी पैसे जोड़ के मोबाइल खरीदा है। पहले एक फर्द फर्द तक, घर घर तक, कोने कोने तक मोबाइल पहुंचा दिया, अब कह रहे हैं फेयर ट्रायल बिल, जकड़ लिया पूरी तरह से, पूरी तरह से जकड़ लिया, कोई भी चू नहीं कर सकता इनके बगैर। कहां से ले आया मैं सीरत पैगंबर में, हमारे अंदर की और बाहर की कोई जिंदगी में फर्क नहीं है, ये पैगंबर ने बहुत पहले बता दिया। तुम तरक्की पाने के बाद ये समझते हो कि घर की जिंदगी और बाहर की जिंदगी में अब कोई छुपा हुआ चीज नहीं रही, छुपी हुई चीज नहीं रही, कोई फर्क नहीं रहा, जैसे बाहर दिखाई दोगे ऐसे घर में भी तुम वो दिखाई देने लगोगे, एक वक्त आएगा कोई आदमी छुपेगा नहीं घर में जाने के बाद भी, क्या बाहर वालों से तो अच्छा अखलाक रखो, घर वालों से बदतमीजी रखो। पैगंबर अकरम ने फरमाया कि तुम एक मुद्दत के बाद, तरक्की करने के बाद ये समझोगे। मैं अपनी सीरत में पहले दिन ही से बताता हूं, जैसे बाहर वालों में अजीज हूं ऐसे ही खतीजा में भी अजीज हूं, ऐसे ही अली भी मेरा एहतराम करता है, ऐसे ही मेरी जौजा भी मेरा एहतराम करती है, मैं घर में और बाहर में कोई मुख्तलिफ नहीं हूं। दिखाने की जिंदगी और छुपाई छुपी जिंदगी और, हमारी कोई चीज छुपी भी नहीं है, हम हर बात चौक पर कर रहे हैं, हम हर बात मजमे में कर रहे हैं, चाहे अकेले कर रहे हो,
लिहाजा मोहतात रहे मेरे बच्चे और जवान, ये मैसेज बंद करें। तबर्रे का ये अंदाज नहीं होता, इसे तबर्रा नहीं बोलते। तबर्रा कहने की चीज नहीं है, करने की चीज है। बेजारी करो, लाताल्लुकी रखो, उनके अमल पर अमल न करो, यह है तबर्रा। एफआईआरें कट चुकी हैं और इससे खौफ नहीं है। एफआईआरों का इंतजाम आपने भी कर लिया है, हमने एक टीम तश्कील दी, हमारे उलमा ने एक टीम तश्कील दी हुई है। ये हमारी किताबों से वो नुकात निकाल कर कि तो इन्हें रिसालत हो गई, तो नहीं सहाबा हो गया और एफआईआरें कटवा रहे हैं। पाकिस्तान में हमारे लोगों ने भी तैयारी कर ली है, अब हर जिले से छपने वाली किताबों से हमारे लोगों ने मवाद निकाल लिया है। अब एफआईआर एक कहरी नहीं कटेगी, अब दूसरी तरफ से भी काउंटर एफआईआर कटेगी। हम बताएंगे कि तौहीन रिसालत करने वाले तुम में ज्यादा हैं या यहां ज्यादा हैं, तौहीन सहाबा तुम्हारे यहां ज्यादा है या हमारे यहां ज्यादा है। किताबें तुम्हारी भरी पड़ी हैं, सलमान रुश्दी ने तुम्हारी किताबों से तौहीन की है। अजीजाने गिरामी, मैं नहीं जाना चाहता, मगर मेरा मौजू है नबी की सीरत और नबी की हयात। ये मजाल कैसे हुई फिल्म बनाने वालों की? अल्लाह अकबर, मोबाइल तो पहले ही मुखबिर था, एक और रोशनी जल रही है कहीं पहुंचाने के लिए। जहां आप तक पहुंचेगी वहां कहीं और भी तो पहुंच सकती है। एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। इससे ऊंची सलवात थोड़ी सी और जगह इन्हें दे सकते हैं तो सवाब ज्यादा मिलेगा इन खड़े रहने वालों को। जब बैठ जाएंगे तो थोड़ा सा इस तरफ आ जाइए, थोड़ा सा इस तरफ आ जाइए। एक सलवात भेजते हुए दरवाजे से जगह छोड़िए। थोड़ा थोड़ा सा आगे आ जाइए, आपकी इनायत है। एक थोड़ा थोड़ा सा आगे आ जाइए। अब बहरहाल जो बाहर बैठे हुए हैं हमने उनके लिए जगह बनवाई है, अब अगर वो आकर सवाब लेना चाहें तो उनकी मर्जी है। एक सलवात और भेजें। इससे ऊंची सलवात दी है। नबी के घर की जिंदगी और नबी के बाहर की जिंदगी मख्फी जिंदगी मख्फी नहीं है पैगंबर की। पैगंबर की हर जिंदगी अलनी है और ये सीरत का अजीम पहलू है। अपने आप को तन्हाई में ये मत समझना कि कोई नहीं देख रहा, अकेले बात करते हुए ये मत समझना कि कोई नहीं सुन रहा। तुम्हारी घर की जिंदगी भी और बाहर की जिंदगी भी एक जैसी होनी चाहिए, और जिसके अंदर की और बाहर की जिंदगी एक हो उसे मोमिन कहते हैं, और जिसके बाहर की जिंदगी घर की जिंदगी से मुख्तलिफ हो उसे मुनाफिक कहते हैं। जिंदगी एक ही होनी चाहिए। इज्जत बचाने के लिए सच बोलना और होता है, अल्लाह की खातिर सच बोलना और होता है, लोगों के सामने हक बोलना और होता है, तन्हाई में हक मानना और होता है। और नबी की सीरत का अजीम पहलू यह है कि घर की जिंदगी और बाहर की जिंदगी में कोई फर्क नहीं है, एक जैसी जिंदगी होनी चाहिए। नबी की सीरत का दूसरा तीसरा पहलू यह है कि देखा जाए पैगंबर अकरम अपने दुश्मनों से कैसे थे, अजीजों से अजीज दुश्मनों से कैसे थे। दुश्मनों से अजीजाने गिरामी जब मामलात आते हैं तो इंसान की एक कमाल का इजहार होने लगता है, इंसान की इंसानियत में जो कमाल है उसका इजहार होने लगता है। दुश्मन मिल जाए, मुखालिफ पर तसल्लुत हासिल हो जाए, मुखालिफ पर इख्तियार हासिल हो जाए, फिर देखना है कि क्या करता है। खास तौर पर अगर कोई कमज़ोर है और मुखालिफ है तो उसके ऊपर अपना तसल्लुत और अपना इख्तियार इस्तेमाल करना ये पैगंबर की सुन्नत नहीं है। अगर ये मुखालिफ हैं मगर इस वक्त मजबूर हैं तो इन्हें माफ़ कर दो, इनसे दरगुजर करो, सरफ़ नज़र करो, कुर्बान जाए नबी मुकर्रम की हिल्म पर, बर्दाश्त पर। दुश्मन ने अपने जुल्म का, दुश्मन ने अपने जुल्म की हद तो बताई, पैगंबर ने अपने बर्दाश्त की हद नहीं बताई। तुम कहां तक जुल्म करोगे, क्या जाती करोगे। इसलिए कि इंसान जब बहुत तंग आ जाता है किसी अपने मुखालिफ से, हमारे घरों में भी, हमारे इलाकों में भी, हमारे मामलात में भी हैं,
तो वो क्या करता है, बहुत तंग आ जाता है तो मुसल्ला बैठकर मुसल्ला बिछाकर दुआ करता है, या अल्लाह मेरे इस दुश्मन से मुझे निजात अता फरमा। बद दुआएं करता है, कोसने देता है, बद दुआएं करता है अपने दुश्मन के लिए। पैगंबर ने फरमाया मैं बद दुआ भी नहीं करूँगा, नहीं नहीं, मैं अपने इन दुश्मनों के लिए या अल्लाह तुझसे दुआ करूँगा। अल्लाहुम्मरहम इन्नहुम ला यालमून, या अल्लाह इन पर रहम कर, ये जानते नहीं है, इन्हें माफ कर दे, ये तेरे पैगंबर को जो पत्थर मार रहे हैं इन्हें माफ कर दे, ये जानते नहीं मुझे, ये कह दिया पैगंबर ने। जब फतेह मक्का के मौके पर सरकार के सामने ये पत्थर मारने वाले, ये तोहमत लगाने वाले, ये जादूगर और सहर साहिर और मजनून कहने वाले लोग खड़े थे, तो पैगंबर ने फरमाया इज़हबू अंतुम मुत्तलका, इन्हें आज़ाद कर दो, मैंने इन्हें आज़ाद कर दिया, इन्हें छोड़ दो, मैंने इन्हें आज़ाद कर दिया, मैं इनसे बदला नहीं लूँगा। जब अमीर शाम ने मौला अली को ख़त लिखा था कि आपके साथियों में फलां है जिसने फलां मुहाजिर को मारा था, आपके साथियों में फलां है जिसने फलां अंसार को मारा था, आप उनसे हिसाब व किताब करें, मेरे मौला ने खत लिखा, हजरत ने फरमाया तुम कब से मुहाजिरों के वारिस हो गए, तुम कब से अंसार के वारिस हो गए, तुम्हें हक ही नहीं पहुंचता कि तुम अंसार का मुकदमा लड़ो, इसलिए कि तुम खुद अंसार में से नहीं हो, तुम्हें हक नहीं पहुंचता तुम मुहाजिरों का मुकदमा मुझसे पेश करो, तुम खुद मुहाजिर नहीं हो। आलम इस्लाम ने, मुसलमानों ने दो ही किस्में देखी मुसलमानों की नबी के जमाने के, मुहाजिर और अंसार। मौला अली नहजुल बलागा में फरमा रहे तीन तरह के मुसलमान थे पैगंबर के जमाने में, एक मुहाजिर, एक अंसार, एक बनु तुलका, आजाद शुदगान। हजरत ने खत का जवाब दिया तुम ना मुहाजिर हो ना अंसार हो, तुम तो आजाद शुदगान हो, तुम्हें तो माफ किया है, तुमने कब हिजरत की, तुमने कब हिजरत की, तुमने कब इस्लाम की खातिर कुर्बानी दी। जब सरकार फतेह मक्का के मौके पर आ रहे थे तो अबू सुफियान ने पहाड़ में से छुपकर, पहाड़ के पीछे से छुपकर देखा, इतना बड़ा लश्कर हजारों की तादाद में कलमा पढ़ते हुए लोग आ रहे हैं। वहां से हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब का गुजर हुआ, कहने लगा अब्बास तुम्हारे भतीजे ने बड़ी रियासत बना ली, बड़ा मजमा जमा कर लिया। तो हजरत अब्बास एक जुमला कहते हुए आगे बढ़े, ये रियासत नहीं है, रिसालत है। तो ये बनु तुलका, आजाद शुदागान, जिन्हें रिहा किया, आजाद किया, सीरत पैगंबर का एक हिस्सा, दुश्मनों को आजाद कर दिया। और अज़ीज़ाने ग्रामी, बात बहुत आगे जा सकती है और बहुत सारे मज़ामीन हैं सीरत पैगंबर के हवाले से, लेकिन ये जुमला एक जगह और भी हमने सुना है और वो दरबार है यजीद का, कि जब जनाबे ज़ैनब, जब जनाबे ज़ैनब ने यजीद को मुखातिब करके कहा उसकुत यबनतुलका, खामोश ये आज़ाद शुदगान की औलाद, मेरे अजदाद ने तुम्हें माफ़ कर दिया था, आज़ाद कर दिया था, और आज तू तख्त पे बैठा हुआ है। जब यजीद ने कहा ना कि ज़ैनब सबसे बड़ी मुसीबत क्या थी, ये शायद समझ रहा था बीबी कहेंगी हुसैन की शहादत, शायद ये सोच रहा था कि बीबी कहेंगी इमाम हुसैन के नशे पर घोड़ों का दौड़ना। मेरी बीबी ने फरमाया सबसे बड़ी मुसीबत ज़ैनब पर यह है कि तुझसे बात कर रही है। अजरुकुम अल्लाह, आज रोज़े शहादत पैगंबर है, पैगंबर को जहर दिया गया, पैगंबर को जहर दिया गया, एक दवा की सूरत में जहर दे दिया गया। पैगंबर ने फरमाया तुम पियो पहले, मैं नहीं जाना चाहता उस तरफ। हमारी तो मजलूमियत यह है कि हम अपनी मजलूमियत का भी जिक्र ना करें, लेकिन नबी मुकर्रम को जहर दे दिया गया, सरकार उसी जहर में, उसी दवा के नाम पर जहर में शहीद हो गए।
हम रोने आए ना, हम जनाबे जहरा के जब मसाइब सुनते हैं तो हमारी आंखों से आंसू रुकते नहीं है। मगर कभी गौर किया कि जनाबे जहरा ने सबसे ज्यादा क्रिया किस पे किया है? उस जनाबे जहरा ने नबी पर सबसे ज्यादा क्रिया किया है। रोती नहीं, थक कर नहीं रोएंगे अदालों, मुझे भी कोई जल्दी नहीं है। अभी हम दो ताबूतों की ज्यारत करेंगे, एक ताबूत नबी का है, एक ताबूत इमाम हसन का है, एक नाना का है, एक नवासे का है। एक ताबूत जहर से शहीद होने वाले का है, एक ताबूत दो चीज़ों से शहीद होने वाले का है। सारे आइम्मा को या किसी को जहर से शहीद किया या किसी को तीर मारकर तलवार मारकर शहीद किया। इमाम हसन वाहिद हैं जिन्हें तीर भी मारा गया, जिन्हें जहर भी दिया गया। पिचहत्तर जिंदा रही या 95 दिन जिंदा रही, हर रोज नबी के ऊपर गिरिया करती हैं और गिरिए की आवाज बाहर तक जाती है। ये जो हमें ऊंची आवाज में रोने का हुक्म है ना कि जब मजलिस में रोया करो तो ऊंची आवाज में रोया करो, जो तकल्लुफ करके रोते हैं मैं उनसे मुखातिब हूं। जनाबे जहरा के गिरिए को याद किया जाए। बीवी की आवाज गली में जाती थी, बाहर जाती थी, अहले मदीना कहते थे, फातिमा से कहिए या रात को रोया करें, अजरों को बल्ला या दिन में रोया करें। जब बीवी का रोना भी बर्दाश्त नहीं हुआ ना अहले मदीना को, तो मौला अली ने एक बैतुल हुजर बनवा दिया, एक हुजरा शहर से बाहर बना दिया। रोजाना इमाम हसन इमाम हुसैन को साथ ले जाती है, दोनों बच्चों को साथ ले जाती है, वहां जाके रोती है। सुनेंगे रोने वालों, जालिमों ने वो घर भी गिरा दिया। फातिमा जहरा को हक नहीं था कि वो गिरिया करे। एक दिन बिलाल को मदीने में देखा तो किसी ने जनाबे जहरा तक खबर पहुंचाई, फिजा तक खबर आई। फिजा ने बीबी से कहा, बीबी बिलाल को देखा गया है। नबी की रहमत के बाद बिलाल गम की वजह से शहर छोड़ गए थे। का बिलाल को देखा गया, फौरन तड़प गई, फरमाने लगी, बिलाल को कहो अजान सुनाए। ढूंढा बिलाल को, मिल गए बिलाल। बिलाल फातिमा जहरा याद कर रहे हैं, अजान सुना दो फातिमा को। गुलदस्ता अजान पर बिलाल गए, जैसे ही बिलाल ने कहा ना अल्लाहु अकबर, जनाबे जहरा की चीखें निकलने लगी। जब कहा ना बिलाल ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मेरी बीवी गश की कैफियत में आई। जब बिलाल ने कहा ना अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, बीबी ने चीख मारी और बेहोश हो गई। लोग दौड़ते हुए गए, बिलाल खामोश हो जाए, फातिमा कहीं दुनिया से ना चली जाए। नबी मुकर्रम पर इतना गिरिया, सरकार पर जनाबे जहरा मुसलसल गिरिया कर रहे हैं। एक वक्त ऐसा आ गया, फरमाने लगी, हसन हुसैन तुम्हारी माँ का पहलू शिकस्ता है। बच्चे जानते हैं कि माँ पर क्या गुजरी है, बच्चे जानते हैं कि दीवार का सहारा लेकर चलती हैं, बच्चे जानते हैं कि असा के सहारे से चलती हैं। फरमाने लगी, मैं दुआ करूंगी, तुम इलाही आमीन कहना। नन्ने नन्ने हाथ बच्चों ने जोड़े, जनाबे जैनब है, इमाम हसन है, इमाम हुसैन है, मैं दुआ करूंगी, तुम दुआ पर इलाही आमीन कहना। जैसे ही जनाबे जहरा ने दुआ की, ये शहजादे रोने लगे। दुआ ये थी, ऐ हसन हुसैन इलाही आमीन कहो, अल्लाहुम्मा अज्जिल वफाती, या अल्लाह मेरी मौत भेज दे। हसनैन रोने लगे, जैनब चीख मार के रोने लगी, अम्मा ये कैसी दुआ। फरमाने लगी, जाओ अपने नाना से कहो तुम्हारी माँ बीमार है। पैगंबर के ताबूत को उठाना अज़ादारों एक बहुत बड़ी इबादत है, इसलिए कि पैगंबर का ताबूत उठाने वाले लोग नहीं थे। जब अभी नबी के ताबूत को आप कांधा दें तो तसव्वुर कीजिएगा कहीं मौला अली की आमद ना हो, इसलिए कि जिसने तन्हाई में लाशा उठाया वो अली, सिर्फ घर वालों ने लाशा उठाया हसनैन। एक और ताबूत भी है, वो है इमाम हसन का ताबूत। रोने आए हैं ना रो। इमाम हसन की मजलूमियत के लिए ये बस है कि जौजा जहर दे रही है। इमाम हसन की मजलूमियत के लिए ये बस है कि रोजे से थे और शरबत में जहर था।
जब कोई रोजे से होता है तो जिगर मुतासिर होता है। जब इमाम को इसने जहर दिया, इमाम ने दो घूंट लेकर रख दिया, कहने लगी और ले लीजिए। हजरत ने फरमाया तेरी मुराद पूरी हो जाएगी। अजर को मन अल्लाह, तू चाहती है ना कि मैं इस जहर से, इस दुनिया से चला जाऊं, तेरी मुराद पूरी हो जाएगी। रोने आए हैं, वो जो जहर डाला गया था वो शाम से आया था, और उस जहर की ताकत ये लिखी है मिन आज दुमू के अंदर, दमा तो साकेबा के अंदर, उस जहर की ताकत ये लिखी है कि अगर उसे किसी समंदर में डाला जाता तो जहां जहां से वो गुजरता उस मखलूक पानी की मखलूक को मारता हुआ गुजरता, समंदर के अंदर दूर तक उसका असर हो। इमाम हसन को एक जर्फ के अंदर, शरबत के अंदर वो जहर डाल के दे दिया। पहले दिन इमाम से बैठा नहीं जा रहा था, दूसरे दिन इमाम बैठ नहीं पा रहे थे, चल रहे थे, और एक दिन ऐसा आया फरमाया हुसैन जरा तश्त मंगाओ। इमाम हुसैन, इमाम हसन के सामने तश्त रखा गया। मेरे मौला ने तय की, इस्तफराक किया। जब मेरे मौला ने तय की तो जिगर के टुकड़े कट के बाहर आ रहे थे। उसी असना में किसी ने बताया कि जैनब मिलने आ रही है। फरमाया भाई हुसैन इस तश्त को उठा लो, मेरी बहन देख नहीं सकेगी। मैं कहूंगा इमाम हसन से मौला बड़ा हौसला है जैनब का, ये 70 कदम के फासले से भाई को ज़िबा होते देखेगी, हुसैन पर घोड़े दौड़ाए जाएंगे, ज़ैनब देखेगी। अजरों को मदद, दो मंजिले मसाइब और ले जाता। इमाम हसन वसीयत फरमाई इमाम हुसैन से, फरमाया भाई हुसैन मेरे नाना आ गए, भाई हुसैन मेरे बाबा अली आ गए, ऐ हुसैन अम्मा जहरा भी आ गई है, ये मुझे लेने के लिए आए हैं। वसीयत मुकम्मल की आवाज आई, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम हुसैन ने जनाब अब्बास ने गुस्ल दिया, इमाम हसन के जनाजे को इमाम हुसैन ने गुस्ल दिया, जनाब अब्बास ने गुस्ल दिया, भाइयों ने गुस्ल देकर जनाजा बड़ी शान से उठाया। मैंने इस मंजिल तक लाने के लिए आपको जहमत दी। अज़ादारो पंचतन के 5 जनाजे हैं तारीख में। पंचतन के 5 जनाजे। सबसे पहला जनाजा पैगंबर का है, 11 आदमी शरीक हुए। जनाजा दफन होने के बाद आकर कहते हैं अली ने हमारा इंतजार नहीं किया, अहले बैत ने हमें नबी के जनाजे में शरीक नहीं होने दिया। कुछ दिन के बाद जनाबे जहरा का जनाजा है, उम्मत को फिर एतराज हुआ, 4 आदमियों ने रात में दफना दिया, उम्मत वालों को जनाजे में शरीक नहीं होने दिया, इन्होंने रात की तारीख में तन्हाई में दफना दिया। तीसरा जनाजा है मौला अली का, 2 आदमी शरीक हैं, हसन और हुसैन, उम्मत को फिर एतराज हुआ कि अहले बैत ने हमें जनाजे में नहीं बुलाया। 5 जनाजे हैं ना, 4था जनाजा तुम्हारे कांधों पर दे देते हैं। उम्मत के कांधों पर 4था जनाजा दिया, तीर मार कर वापिस भेज दिया। जनाजा घर में लौट आया, ज़ैनब भाई के जनाजे से तीर निकाले, उम्मत को बड़ा एतराज था। 5वां जनाजा घोड़े दौड़ा दिए, मातम हुसैन।